दोस्तों, आपने दुनिया के सबसे खतरनाक पक्षी के बारे में सुना होगा और सबसे तेज हमला करने वाले पक्षी की वीडियो भी देखी होगी, लेकिन आज आप इसे देखिए। ये है दुनिया की सबसे छोटी और प्यारी चिड़िया, जिसका नाम हमिंग बर्ड है। इस बेचारी की हाइट केवल 6 सेंटीमीटर और वजन केवल 3 ग्राम होता है। इतनी हल्की होने के बावजूद भी ये हमिंग बर्ड 1 सेकंड में 70 से ज्यादा बार अपने पंखों को फड़फड़ाती है, जिसको कैमरे में स्लो मोशन करके ही देखा जा सकता है। इसके साथ ही ये चिड़िया आगे के साथ साथ पीछे की ओर भी उड़ पाती है, जो बहुत ही कम पक्षी कर पाते हैं।